التماس دعا برے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم قل لولی ذکر حجت ابن الحسن صلوات قالہ وعلا آبائے فی حاضر ساعة وفی کل ساعة ولیاً وحافظاً قائداً وناصراً ودلیلاً وعیناً حتی تسکنہو ارزق طاعا وتمتعہو فیہا طویل. یا رب محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد. الہی امام زمانہ دے ظہور چ تاجیل فرما. یہ سب سے جس گرمی چ اس ماحول چ تو ربانا شبیر نال عشق دی دلیل ہے. اس عشق نال تساں آ کے بہ گئے ہو اس حفظے چویں اپنے آپ کو حاضر رکھو اور خلوص نال سب احباب آمین فرما. بانی مجلس دے اور امین دے مالک درجات بلند جنہ بھائیاں رل کے حصہ گدے مالک سارا دی توفیقات خیر اضافہ فرما. کوئی جھولی سک دیے مالک جھولی آباد فرما. مومن بیمار ہے آمین سب بک ہے. ایک مومن بیمار ہے خدایا ہونے سے عطا فرما. مومن پریشان ہے خدایا پریشانی دور فرما. پانی مجلس تے مومنین مجلس تے جنہ جنہ بھائیاں رل کے حصہ گدے مالک سارا دی توفیقات اضافہ فرما. سارے کو کربلا اور شام دا سوار بنا. بارویں شہنشاہ دا جلد ظہور ہوئے. دعائیں دی قبولیت واسطے سلوات مل کے پڑھو بلند آواز آواز کھول دو. آباد و شاد رہو زندہ و سلامت رہو. وعدہ وفا ہو گیا تھوڑے چہرے کی زیارت ہو گئی. بھائی دا حکم ہی تعمیل ہو گئے. 22 نومبر تو ساگے بھی اعلان سنے جھوک تے مجلس ہو سی بھائی سکلین کو پھر سارے مولا تے مدعا ہاں ہو سکے اور میں انشاءاللہ بانی دی حیثیت حاضری دے سکوں. سب کو مولا سلامت رکھے صدا آباد و شاد رہو. ایک دو گزارشات کہ آئے ہوئے جتنے بھی مولا دے مدعا میرے تو پہلے ممبر تھے اور بھی میرے تو ہزار ہاں درجے اچھے پڑھن والے میرے بعد موجود ہیں اور بھی کروڑاں درجے اچھے پڑھن والے ممبر پاک تے موجود ہیں. بانیان اور ذاکرین دے جڑے ٹائم یا مجلساں ہوندی ہیں وہ موبائل تے ہوندی ہیں انہاں دے وچ مجمع کوئی نہیں ہوندا جدوں مجلس لکھویں دے. مجمع تے اتھے ہوندا جدوں اسی آنے بانیان یا کسے مجلس تے باہر مل دن یا فون تے آ دن بھی مجلس پڑھ دے. اور ذاکر نو پتہ ہوندے تے بانی نو پتہ ہوندے بھی ذاکر دا ٹائم کیڑا ہے. ہن 2-4 مجلساں ہوندے ہیں ظاہر ہے بھائیاں نے بھی کسی جگہ تے مجلس پڑھنی اور اساں بھی اتھوں جا کے کسی اور جگہ تے حاضری دینی. ورنہ مناسب ہوندا ہے کہ کوئی مولا دا مدعا خان 2-4 منٹ پڑھے پھر ٹائم تے جو آوے اپنا وقت دیتا ہویا ہوگی اپنی مکمل مکمل حاضری دے تاکہ سامنے والے بندے پریشان نہ ہوں کہ مولا دے مدعا خان 2-4 منٹ کیوں پڑھے. اس نے پوری مجلس پڑھنی چاہیے. پوری پڑھنی تاں چاہیے جی بانیان آپس ٹائم سیٹ کر لو کہ فلاں ذاکر کس ٹائم پڑھنا ہے تو فلاں کس ٹائم پڑھنا ہے. بس گزارش آتی ہے بہت اچھے پڑھنے والے میرے بھائی بزرگ مولا سلامت رکھے تشریف فرما ہیں جی. اس حافظے تو سا بیٹھے تے ہو اسے عشق نال میں کوئی اپیل کرو آئے نہ کچھ میرے اماما بہنا مہربانی فرماؤ خاموشی اختیار کر لو. پلیز مہربانی فرماؤ خاموشی اختیار کر سو تو میں مجلس دا آغاز کر سا. ایک سلوات پڑھ کے نہ بلند آواز بارے دیگر بلند سلوات تسی سلوات پڑھ سو نہ تو خاموشی ہو جا سی. سلوات پڑھ لو بلند آواز. بارے دیگر بلند سلوات فیصل بھائی صدا سلامت رہو آباد شاد رہو تہر جی بے سب دا حکم آئی. چلو تھوڑے
चेहरा दी ज़ियारत हो गई थी। मस्जिद कूफा मिंबर आजम मिंबर उठे मौला अली। अच्छा गर्मी बैठे थे हो ना, बोलो गर्मी हुआ है। अजय ऐ चांद से दिन भी तुसी बोल पोसो तो गर्मी हट जाए। ऐ चांद से ना बोलन लालो कोई फर्क नहीं होना उस तो मेरे नाम ही अली ऐसा नाम है। सरकार फरमेंदे ने अच्छा जुमला सुना है, सरकार फरमेंदे ने पता ना लगता भी होवे ना मोमिन केड़ा है ते मुनाफिक केड़ा है। सरकार फरमाए घबराओ नहीं, उनके सामने मेरे भिरा अली दा ना चाहो ना चाह सो वह तुम बोलना ना पोसी मत्था दस सी मोमिन है या मुनाफिक। बिस्मिल्लाह सर साई मेहरबानी सलामत रहो जी। मस्जिद कूफा मिंबर आजम मेरे डिगना जी मिंबर ते मौला अली। तुम तो महसूस करो ना भाई तुम गर्मी लगती पी है उस मेरे आले पास वेख लेने थोड़े ते दो पखे लगे तो हैं माशाल्लाह। खैर उस फिर साइया का जिक्र जो है क्योंकि इश्क शब्बीर है। इश्क शब्बीर जित वैंद जिथे भी हो गए मौला दा इश्क ऐसा है जी। सलामत रहो आबाद शादर हो। मस्जिद कूफा मिंबर आजम मिंबर उते मौला अली। मेरा दिल के ऐसा फजाइल सुनावा गर्मी दूर हो जाए। मिंबर उते मौला अली बहके हद निगाह मजमा जे तक निगाह जाए उतने तक मजमा क्योंकि मिंबर ते आम नहीं बहना ला लिये। हाथ उठते बहर सलामत रहो जी मेहरबानी सही बहना ला अली मेहरबानी से। मौला ने एक जुमला आख्या सलोनी सलोनी कबल अंतफ के दोनी आखिर खड़ा हा एक यहूदी जिस दिल आखिर तवज्जो रखनी है जिस दिल च आखे अली इतना इलम मैं भी रखदा अली इतना इलम मैं भी रखदा इम्तिहान जिस अर चवाए एडी दूर आंदी दिल आली गल हसन दे बाबे सुन लई है। क्या बात है सलाम इन हथा मुझे लौटते पैन मेहरबानी साई सलामत रहो मेहरबानी सरीम भाई वस्ते रहो शाला मेहरबानी सगला सलामत रहो जी। एडी दूर उनकी दिल वाली गल हसन दे बाबे सुन ली मौला सुनी कि में तमाम अहबाब सजे खबे नहीं है। जुमला सुनो जी एडी मौला सुनी कि में दलील देना चाहना मछली का फेफड़ा नहीं आता जी आवाज़ आँदी है फेफड़े के जोर से आँदी है फेफड़ा कम करे आवाज़ बाहर आवे तो मछली का होंद ही नहीं दरियाए दजलच बगैर फेफड़े दे मछली की आवाज़ सुनने वाला अली। सलामे न उड़ते हथ क्या बात है क्या बात है साईं क्या बात है क्या बात है तुम्हारी साईं बुजुर्गो क्या क्या कहने तुम्हारे इश्क दे क्या कहने सलामत रहो साई तो उनकी आवाज़ सुन के दी अजेंदे रू फेफड़े हन मैंने देखना है अली हद का इशारा किया बिल्कुल मैं नेड़े लाऊंगा मेरे मौला ने हद का इशारा किया पूरा मजमा वेख रहा है अली आले पासे मजमे दमो मौला आले पासे चूंकि मौला गुफ्तगू कर रहे हैं पूरे मजमे जो ही अली तो देखते पैन तो मौला ने हद ए इन इशारा किया तू हो रहा ओ पिछे गड़ाई पिछे उस तो पिछे उस तो पिछे वेखा उस तो पिछे वेख्या सारे दियाँ गर्दना मुड़िया तो उस वेख्या भी सारे मैरो पर देख दिन तवज्जो रखा है उस नाल आले बंदे दे मोंडे ते जोर दिता उस आखे लगदा है अली तेरे नाल लगदा हाथ खोलिया है हाथ खोलिया लगदा है अली सौखे होना सौखना जुमला लगदा है अली तेरे नाल ओ नहीं बोलिया खामोश बस फिर मोंडे उस आखे सुन रहे हैं मैं लगदा है अली तेरे नाल ओ नहीं बोलिया मैं नहीं डिठा मुल्क साह लैंदा पिया होवे मातमी सावें च रहंदा भी
हसन दा बाबा होवे, लंगर भी बंदा शहनशाह दा करे, ते सुने भी सही है जुमला। मैं नहीं वेख्या कोई मातमी खामोश रह गया वे, मैं जुमला आखवा जदा तीसरी दफा उस सहाबिये अली दे मोंडे ते जोर दे के आखा अली तेरे नाल ता नहीं, वो मुस्करा के आदे दिल च गल तय की है या मैं साई क्या कहने साई मेहरबानी साई मेहरबानी सलामत रहो। उस आके तवज्जो रखा है उस आके ये दिलां दिया भी सुन देन उस आके जी हसन दा बाबा अली जा सामने आए एक वादन अदले अली वाला फरमाया दावे ते कायम है गल खुलेने हैं पछता गए हैं अली माफ कर दे। उस आके जिथों तक दावे दी गल ले उतों तक मैं कायम हाँ मतलब फिर मैं मजमे वाले पास मुँह कर कर ऐलान करते हैं आखिया क्या है बुलंद आवाज़ नाल आदे अली इतना इलम मैं भी रखदा तवज्जो रखा है मौलाना फर मैं इम्तिहान घिन्ना या छोड़ देवा उस अगर गिनो मेरे मौला ने हाथ बधाया गल ले लाऊँ हाथ बधाया गिया ते हाथ खुला वल लाया ते हाथ बंद मौला फर मैं दस मेरे हाथ च क्या है दस मेरे हाथ च क्या है दस तवज्जो रखा है दस मेरे हाथ च क्या है बुलंद आवाज नाल आदा है तुसा हाथ बधाया फलां पहाड़ दी छोटी तो तुस अंडा चाया वो अंडा थोड़े हाथ ही चे हाथ खोलो मेरे मौला ने हाथ खोला तो बीच अंडा शोर मचा के आदा ऐलान करो तो आदा और मेरा इलम बराबर है। अली फरमाए बुझा सही है हाथ भी हो पहाड़ भी हो छोटी भी हो अंडा भी हो हे मेरे हाथ च हे सामने बुझा तय ठीक है इलम बराबर नहीं शोर मचा के आदे मौला बचा क्या है। अली फरमाए मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है इलम बराबर ता थी सी जिथ मैं अली अंडा चाया तो थाई रख मेहरबानी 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 सलामत जिथो मैं चाया तो थाई मेहरबानी से जिथो मैं चाया तो थाई रख हो सके जी ये मैं तो नहीं होंदा मैं जुमला हाँ जी रुक के मैं जुमला आखवा अव्वल तो लैके आखिर तक जेड़ा जेड़ा बंदा चाहता है कि मैं नजफ जावा वो कम अज कम ताई जरूर करे माला फरमाए हूँ तक कली खामोश ही हूँ मजमे आले पास मुँह करके ऐलान कर जिथों तई तैडा इलम वहद है उतों तक ता अली दा हथ वहद है बरामदगी तो नहीं गुल जाना जोड़ी दी अच्छा ठीक सलामत रह। बारहवें इमाम दा एक सलाम तो मसाहिब दा आगाज कर रहा बारवा फरमाइंदा है सलाम होवे मेरा कूफे दे उस शहीद दे जिंदा गोश्त कूफे दे बाजार खा गया पूरी कर दे सूंट सुन लो मौला सलामत रखे खुदा हो बुखा हुक्माई पाक शबीर की तस्दीद इंशाला वाह जिंदगी हुई तो जरूर इंशाला वाह हाजरी दे सो चूंकि दिहाड़े दुख हिन इना दे मैं वो दुख पढ़ना चाहना आखिर ते यकीनन मौला दे मदा खान जोड़ी दी शहादत पढ़नी मेरा दिल है कि मैं इना दे बाबे दे दो बैन सुनावा बड़ा खर्चा है लाहौर दी मलका दा करबला दे मिशन ते बस तेरा बुजुर्गो एरे दर्द ना रोंदे हो ए बुजुर्ग बिस्मिल्लाह सरदार साहब मैं नौका ना बस तेरा इंशाल्लाह साईं सलामत रहो। इस हादसे च अज मैं मसाहिब दे दो सत्रां आखियां तुसी हाय कर रही हो करम है यकीनन तुहाडे ते पाक मुखतुमा दा बड़ा खर्चा है इस मेरी सहण दा करबला दे मिशन ते लाहौर दी मलका दा खर्चा सुनावा मैं अलहदा अलहदा करके लफ्ज़ भी आ दा ताकि हर जुमले ते हाय आवे चार फिरा चलो अदिया हाय कीती है मुमकिन है अगले जुमले ते सारे हाय कर चार फिरा छे बचड़े
बिस्मिल्लाह सलामत रहो। दुआ करा जी बजुर्गों की महफिल बैठे हो बजुर्ग मौला सलामत रखे तो आको चार फिरा छे बचड़े हुण किसे हाय ना की ना दुख लग सी दो धियां वाह वाह खुदा तुहाडी हाय कबूल फरमावे सदा बसते रहो। मैं नौकर हाँ साई नौकर हाँ दो धियां सर दी चादर मुस्लिम जैसा वारिस पता नहीं केड़ा मोमिन जड़ा है न करे सी अजा हर बीबी बस्ती आई है पहले लुटी गई है चलो एक एक जुमला चूंकि तफसील ते पढ़ नहीं सकता एक धी मेरी सैन शामे गरीबा मक पता है तुसा सख्त नहीं सुन दे मैं इशारा कर रहा हूँ इशारे तो पता लगे जो इशारा मैं मातमिया चीता साई बजुर्गो तुस आजादार हो दर्द ना रोंद हो साई तुस इजाजत दिवे मैं इशारा कर रहा शामे गरीबा हिक धी मेरी सैन इवें चाहिए जिमें मैदान इचों हुसैन कासिम चाहे वाह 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 वस्ते रहो फैसल मौला सलामत रखे मौला वसीर इसके देव ने भलो ने है करने वाले आजादा जी करा जो हथ मातम वास्ते उठता पे शल कहीं दे मोहताज ना हो चार पांच बाबल हवाज इस वेड़े दे भाई थे एक मैं सुनो पांच बाबल हवाज पहला गिरा से देव चा पहला बाबल हवाज अली अली बाबल हवाज मैं लफ्ज आखा थोड़ी हया से तुहाडे कोल भी माफी चाहसा साइया कोल भी बशर है मैं तसियां दी मजलिस च पानी पीता है एक या डेढ़ जुमला होर सदके थी मैं उन्हां दी तस तो जेडे त्रै दीन दे तसे हैं पहला बाबुल हवाइज अली हर मजमे च जुमले नहीं पढ़े पैंदे कुछ अहबाब देता है कदर एडी सोहनी पै करेंदे हो अली ओ मजलूम ए सैयद अली लिखता रहे सहरा मरींदी रही है गर्मी ते है ना हाथ ते मातम वास्ते चाहो ना इत्थे हाथ रख सो मातम दा सवाब मिल जासी अली वेहदा रहे जहरा मरींदी रही दूजा बाबुल हवाइज रजा दा बाबा कौन है करसी उन्नी पुत्र है जनाजा मजदूरा चाहे बिस्मिल्लाह जवानी हो गई हौसले नाल मां प्यो नूं प्यारा होवे हके आई मौला जानदा है मसाइब दे जुमले दे दुखे होंदे ने मातमी बर्दाश्त नहीं करदे त्रीजा बाबुल हवाइज मेरे खेचन तीसरा बाबुल हवाइज अब्बास दसा अलम नजर आ रहा है हाय उसी काद सारा कुल बड़े कबर सारा कुल छोटी मैं सदकी हो मैं नौकर हाँ साई चौथा बाबुल हवाइज जैंदी माँ करबला तू गिन के हलब तक चुप रही है पता नहीं कौन पहुंचे जने हलब द शहर आया है असगर दी सांग तले बदे हथ नाल आके आदि हुण मंग पानी मैं पेका शहर हौसला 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 बे माँ पर हौसला हथ पकड़ लो हौसला जवानी हो भी मैं सदकी हो पंजवा बाबुल हवाइज जाना मैं एक वैन करना है हाजतां दा दरवाजा कूफे दे शहर च रुलदा वधे मुगी मजलिस पूरी मजमून नहीं एक वैन करना है असा दराने मजलूम करबला पुत्रां दा दर्द लैके तवा दे दरवाजे ते आया तवा दरवाजा खोलिया सारे जाने दे एक तफसील है सारी रात
इबादत करता रहा। सुबह होइए दरवाजे ते घोड़ा दे टाप दी आवाज़ आई, मैं सदके आवा तो वादी मुस्लिम फौज आ गई। पर मैं तो घबरा नहीं, असी हाशमी हाँ, ते हाशमी लड़ दे डिठे कदी नहीं, जीरा दे तलवार दे मैं लड़दा, पर मैं मेरे घर च खड़ के लड़ो। पर मैं नहीं, इन्हें तेरे घर का हया नहीं करना, ते मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं कर दी। जो किसी के घर च फौज आवे मातमी है ना करसी, रब जाने शामे गरीबा ते अली दिया धियां। ओ मैं सदा खोजावा, एडा लड़िया भैया आवाज इसका खोल में बैन करा, एडा लड़िया मौला तुहाडे रिस्क च इज्जत खुदा इजाफा फरमावे। अजादारो कूफे दी गली भरी गई, या दिन इंज नहीं लाना, रिवायत बड़ी औखियां। छत ते चढ़ गया पूरा कूफा, है करसो पढ़ा चा, हाथ च पत्थर, बजुर्गो तुस हुक्म दिता है हाथ च पत्थर, किना दे हाथ च तीर, किना मस्तूरा दे हाथ च पुराने कपड़े। तू किवें है करसे, पत्थरां दी बारिश शुरू हुई है, तीरां दी बारिश शुरू हुई है, औरतों ने पुराने कपड़े नू अग ला के हुसैन दे वकील ते सुट्टी है। क्यों है नौ कर रहे यार, मैं बहन का आगाज कर रहा। बाबा जी मैं नौकरा, मैं खोल दे वाला जिंदगी करे तुहाडी, इतें ही मैं बहन करूँगा, इतें ही बहन सुनो जी, ते बहन बड़ा औखा है। आजादारो ओ मैं सदके आवा, दीवार दी टेक लग के मुस्लिम दियाँ अखा वसियां, कोई है जड़ा मैं पानी पिलावे। तुसा है कि ते पंज साल दा बच्चा दौड़दा गिया है, पानी दा जाम लेके आ गिया है, मुस्लिमा दे पूरा कूफा हसदा पिया है, तू पानी किवें ले आया है, आदे ते पानी मंगया है, कोई काले बुरके आली बीबी आई जड़ी आदि कोई हो जी। बाबा जी, बाबा जी हाथ ना जोड़ो, मैं नौकरा कोई होवेया जड़ा मेरे हुसैन दे सफीर नू पानी पिलावेया। आदनी ज नहीं लहना, इना गैरी खई खटिए लड़दा होया वकील खाइए छणे, इना पाबंद कीता इब्ने ज़ियाद दरबार च गिना, इना दे मैं को अमीर सद मुस्लिमा दे हिको अमीर आलिया दवीर। अच्छा बाबा अच्छा, मैं नौकर वत पढ़ देना हिको अमीरे आलिया दवीरे पासे नालो ऐणा है मुस्लिम, मैं राजी हाँ ते दुश्मन दे दरबारे च मेरे गरीब नू अमीर सदई, कयामत ही अमीर सदी दरस। मराबा थको नहीं यार, थको नहीं, दो बैंड सुनावने रमण वाले आजादार मुकदी ने मेरे सेरी पढ़ाई, आज मेरा दिल एक जुमला इथा ही पढ़ा चा। आजादारो इस दरबार सजाद आया है, बारह मुहर्रम को जना सजाद से दरबार चाय है, ऐ दरबान आदे जद मुस्लिम आया है, तू भी हाशमी है ओ भी हाशमी आई, जद मुस्लिम आया है मैं डिठाई भावे कह दई, ओ सर चा के खड़ाई सजाद तो सर झुकई खड़े, सैयद मुस्लिम कल्ला है मेरे नाल हौसले नाल, बड़े हौसले नाल अल्लाह सलामत रखे, दो बहन बाकी रह गए। मैं नौकरा मुस्लिम कल्ला है मेरे नाल आलिया कह दे, आदन मंजो दारो लमारा दी छाते सर कलम कर दो, और मातमी अगी दी आंदन हाथ पाबंद, कोई सजियों मरें दाए कोई खबियों मरें दाए, आजादारो कोई ऐसी सीढ़ी नहीं जिते हुसैन दे वकील दा सर ना लगा हो, सर कलम करना है। एक सिपाही आदे नहीं
मुस्लिम नु मैं मरना है या रिवायत समझ आए मुस्लिम नु मैं मरना है क्यों आदे मैं अली तो बदला लेना है आदे बदला अली तो लेना ही मरेंदा मुस्लिम नु है आदे तू नहीं समझदा अली मेरा प्यो मारा है मैं मुस्लिम नु मरना है जला दादे क्यों सिपाही आदे ते को नहीं पता शरीफा को अपने उजड़ नालो अच्छा अच्छा बिस्मिल्लाह अच्छा ना खरा सैयद नजरदार वाला दे मदाहिर बाबा जी आ गए हो तो बैठ रह गए नजर मातमी बन के मेरे बैठ सुन लवाए आजादार मुस्लिम गर्दन झुकाइए उन केड़ी हालत गाजी रोंदा होया शबीर खुलाया सैयद दे गाजी क्यों रोंदा है गाजी दे मौला सारे नींदर आ गई है मेरी बहन नींदर नहीं आई कूफे पहुंचा नहीं सकदा विखा सकदा अदेदा पिया शाला मातमी अगला इशारा बर्दाश्त कर लवेन अजादारो इमाम हाथ चाया है गाजी दिन गह पैया आदे मौला इजाजत ले मैं कूफे वेला सैयदा दे गाजी कूफे क्यों वेलाया रोक आदे मौला मैं लड़दा नहीं उची अमारते मुस्लिम सर झुकाया होया है जला दे हथे तलवार ओ तलवार चले सी मैं भिरा दा सर झले सा ओ मातमियो सैयदा दे जीवे उतां डिठई वे जमीन आले पासे देख गाजी डिठई कभी भी ए जड़ी झोली भड़ाई वदिए अच्छा मैं नौखरा अल्लाह वास्ते गर्मी बड़ी है बाबा जी इजाजत दिवाए पुत्र नु एक वैण रह गई है इंशाल्लाह मातमी सुन लवेन अल्लाह वास्ते तुसा जड़े बेबस पे होंदे आवे मातमी जवाब दियो सर ता हुसैन दी मां झल लाश की दे गई है ओ मातमी ओ इना लाश जमीन ते सटी है जालिमा दिन रस्सियां ले आओ इना मुस्लिम दे मुस्लिम आँख नहीं खोलिया सजादा ते नाराज़ है रो
रोंदी हुई अखी नाल दुआ मंगो।